हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। 3 times ओम का है ना। पूरे देखना फिर है तो ये कितना है अभी इस टाइम 3 फुट तो है ही। और तो सिर्फ करनी बच्चों इतनी ट्राई तो आप लोगों को भी करनी ना ना पानी और करो सुनो सुनो ये देखिए सुनो अब तो टच हो जाऊंगा। कितनी फुट थी है इसमें दीदी मसाला तो खा ले। और इसके बीच में देखो आगे थोड़ा सा नोक है, या इस यहाँ से देखना सीधा इसके बीच में, और ये पार जो देखो ब्लैक है ना, बीच में ब्लैक ये दिखना चाहिए एक लाइन में। नहीं है तो ऐसे करो, थोड़ा ऐसा करो, नहीं तो ऊपर को ना। अभी नहीं अब तो मैंने डाली नहीं इसमें बोड़ी। अरे ये भी दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ये पर आँख बंद कर दो। यहाँ से देखना, देखो यहाँ से और इसके बीच से, और ये पार बुल, बीच में बुल बोलते हैं इसको। मिल रहा है ए और ए मिल रहा है, और पर इस तीनों चीजें एक चीज मिलनी चाहिए साथ में। नहीं तो फिर आगे से ही लाना चाहिए ना, ओरे परे कौन रहेगा। हमारा यहाँ रखना चाहिए ऐसा हाथ में, ऐसा तब। हाँ खींचो, ठहरो। हाँ यहाँ देखो, खींचो इसको ना, हिलना चाहिए आगे से, बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए। सांस बंद करना चाहिए जब इसको खींचते तो। कर दे पटाखा। तो परे लगा, बिगुल में लगा परे। बस अब तो बस अब जागा नहीं है, लेटो ना, पहले लेटो। एक और बारी जो ठीक करेगा उसको मिलेगी वाली। ये आगे रखो हाथ है, यहाँ रखो हाथ ऐसे आगे, इधर लेटो, पर इधर रखो। हाँ नहीं ये देखो, और ये देखो, और ये देखो, तीनों मिलने चाहिए। बताओ किस तरफ को घुमाना। नीचे हाँ नीचे को और नीचे नीचे ऐसे खुद करना है टेस्ट। ऊपर से नहीं, ये आँख बंद कर दो, इस आँख से देखना। हाँ इस आँख से देखो, यहाँ से ये सीधा यहाँ से इधर और सीधा बाहर। हाँ दिख गया दिख गया तो दो टाका।
ये कहाँ लगाया था? नीचे लगा गई पेड़ में। पेड़ में बस। आपको दिख रहा है? ठीक ना? चलो आपने करनी है एक बार और क्या, कोशिश करो बस एक ही मिले बस। चलो अब हाँ यस। जब ये नीचे दबाते ना इसको तब हाथ नहीं हिलना चाहिए बिल्कुल। और ये आँख बंद बोली से देखना है आँख से। बंदूक हिला रही चाहिए आगे पीछे से नहीं मिल रहा था। ओह मुझे तो लगा नहीं, पता ही नहीं। चलो चल पूर्वा आजा आजा। चलो अक्षिता आप फिर दबाना नहीं इसको। लेटो लेटो सीधे लेटो सीधे लेटो। हाँ हाँ इसको ऐसे ऐसे और इसको हाँ बिल्कुल ठीक। अब देख रहे हैं इसमें से थोड़ा नीचे उठा के ऊपर उठा। यहाँ से देखो बीच से और सीधा जो बीच में अंदर है मक्खी और सीधा तीनों एक लाइन में होना चाहिए। नहीं नहीं दिख रहा है? तो ये इसके बीच ये दिख रहा है? इसके बीच इसको और इसको मिलाओ बीच में जो और पार इस फिर इसको लगाओ। हाँ ये वाकई लगने वाला था। बोरे लगाया और थोड़ा सा खच्चे में लगा था। पत्ते में लगा नीचे लगाया पत्ते में। हाँ ये इसमें लगा यहाँ लगा ऊपर। हाँ ये यहाँ हाँ अक्षित इसमें लगना चाहिए। बड़ा दूर लगा। हाथ हाथ हिल गया ना। हाथ में गिरना चाहिए, सांस रोकना पड़ता है उससे। अरे तू थोड़ा यहाँ रखो ना, कैसे नीचे रख थोड़े। तो वही है तो तुम नहीं करना ना, मैं रखना है यहाँ से। नहीं नहीं नीचे ऊपर ठीक है। हाँ नहीं हाँ वादा कर दे। हिलना चाहिए पर भाई कहाँ पहुँचे सड़क पे बाहर। यहाँ तो लगी नहीं। एन लगी है चल गई क्या। अच्छू अपना ब्रश ले आओ। पन्नू ये रख लियो यार तक अपना। पन्नू ब्रश ले आओ जल्दी, लेट हो रहे हो। ब्रश कर लो आप। नहीं रखो से पहले। हाँ हाँ वहाँ गोबर हाँ ना ना वो तो करते थे ना केयर। ये पेड़ तो